अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व शफीना नबीना मौलाना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पेश करता हूँ मोहब्बत के साथ। मुलाहिज़ा फरमाए हाँ के यही आवाज़ आती है, यही आवाज़ आती है। कहाँ से आती है? सानी मिसरा सुने इंशाअल्लाह, बहुत मजा आएगा। हाँ यही आवाज़ आती है सऊदी कैद खाने से। आप लोग वो वाकया सुना होगा है ना, हुजूर मुजाहिद मिल्लत को सऊदी में लोग ने जेलों में डाल दिया, जेल में डाल दिया ना। क्यों डाले? शेर सुने। हाँ यही आवाज़ आती है सऊदी कैद खाने से, सऊदी कैद खाने से यही आवाज़ आती है सऊदी कैद खाने से, सऊदी कैद खाने से यही आवाज़ आती है। यही आवाज़ आती है सऊदी कैद खाने से। है नजदी, है नजदी, है नजदी आज तक रोसेवा, है नजदी आज तक रोसेवा नबी के एक दीवाने से, नबी के माशाअल्लाह एक दीवाने से। मसलके आला हजरत हुजूर मुजाहिदे मिल्लत, करामते हुजूर मुजाहिदे मिल्लत, नारे तकबीर। आज तक रोसवा है नजदी, आज तक रोसवा नबी के एक दीवाने से, नबी के एक दीवाने से। और ये खूबसूरत शेर आपके हवाले से शेर पेश करता हूँ। हाँ हमें ये दर्स मिलता है मुजाहिद के घराने से। मैं बिलखुसूस तवज्जो चाहूँगा। हाँ हमें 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 ये दर्स मिलता है उड़ीसा के मुजाहिद से, हमें ये दर्स मिलता है मुजाहिद के घराने से, मुजाहिद के घराने से हमें ये दर्स मिलता है। हमें ये दर्स मिलता है मुजाहिद के घराने से। शरीयत पे जो आचाए, शरीयत पे जो आचाए तो टकरा जा ज़माने से, तो टकरा जा ज़माने से। शरीयत पे जो आचाए तो टकरा जा ज़माने से,
तो टकरा जा ज़माने से। और ये शेर पेश करता हूँ। आप लोगों ने वो हुजूर मुजाहिद का करामत आप लोगों ने हम लोग देखे तो नहीं है लेकिन सुने हैं। जब तक सजदे में थे रेल आगे बढ़ नहीं रही थी, है ना। एक शेर इसके हवाले से, हाँ, इबादत से मुजाहिद जब तलग फारिग ना जाते, इबादत से मुजाहिद जब तलग फारिग ना जाए, इबादत से मुजाहिद जब तलग फारिग ना हो जाए, ये गाड़ी चल नहीं सकती, ये गाड़ी चल नहीं सकती किसी के भी चलाने से, किसी के भी चलाने से। ये गाड़ी चल नहीं सकती किसी के भी चलाने से। इतना अच्छा शेर, इस शेर में तो पूरा मजमा खड़ा हो जाना चाहिए। माशाअल्लाह बहुत अच्छा सुन रहे हैं। मैं एक और अच्छा शेर पेश करता हूँ मोहब्बत के साथ। मुलाहिजा फरमाएं, ये शेर कुछ दिन पहले कढ़ी मिसरा के तौर पे आया था, शायद कोई और शायर ने पढ़ा था। इसका नीचे वाला मिसरा बहुत काबिल तारीफ रहा शेर। अब्दुल वाजिद भाई शेर देखिएगा कि फरिश्ते उन्हें के पलकों के ज़ियारत करते रहते हैं, फरिश्ते उनके पलकों की ज़ियारत करते रहते हैं। सानी मिसरा सुनिए इंशाल्लाह बहुत मजा आएगा। बहुत बड़ा शेर, हाँ, फरिश्ते उनके पलकों के ज़ियारत करते रहते हैं, फरिश्ते उनके पलकों के फरिश्ते उनके पलकों के ज़ियारत करते रहते हैं। जो अपनी आँख मलते हैं, जो अपनी आँख मलते हैं तुम्हारे आस्ताने से, तुम्हारे आस्ताने से। जो अपनी नारे तकबीर, नारे रिसालत, करामते हुजूर मुजाहिदे मिल्लत, खानकाहे हुजूर मुजाहिदे मिल्लत, खानकाहे हुजूर मुजाहिदे मिल्लत, उर्से हुजूर मुजाहिदे मिल्लत, हुजूर हबीबे मिल्लत, नारे तकबीर। मेरे भाई को अल्लाह सलामत रखे और यहाँ पे जितने भी लोग मौजूद हैं अल्लाह इनकी उम्र में, इल्म में और कारोबार में खूब तरक्की अता फरमाए। एक और अच्छा शेर पेश करता हूँ। उससे पहले आप भाई अब्दुल कादिर इस्माइली से वो एक शेर सुने जो सोचिए कैसा होगा कलेजा मेरे मुजाहिद मिल्लत का। इसके तनाजुर में एक शेर पेश करता हूँ मोहब्बत के साथ। हुजूर मुजाहिद मिल्लत पर लोग जुल्म ढा रहे थे सऊदी अरब में, तो हुजूर मुजाहिद मिल्लत का जुमला क्या था, शेर देखें। हाँ कि नमाज अपनी ऐ नजदी तेरे पीछे पढ़ नहीं सकता। अली भाई शेर आपके हवाले से, हाँ, नमाज अपने नमाज अपने नमाज अपने
नमाज अपने नजदी तेरे पीछे पढ़ नहीं सकता। ये कौन कह रहा है? शेर देखिए कि नमाज अपने नजदे तेरे तेरे पीछे पढ़ नहीं सकता। क्यों? हबीबी हूँ तो थक जाए, हबीबी हूँ तो थक जाए, हबीबी हूँ तो थक जाएगा मुझ पर जुल्म उठाने से, मुझे पर जुल्म ढाने से। हबीबी हूँ तो थक जाए, हबीबी हूँ तो थक जाए गा मुझ पर जुल्म उठाने से, हम मुझे पर जुल्म उठाने से। भाई की फरमाइश थी कि इस शेर को दोबारा पढ़ा जाए। शेर पढ़ता हूँ। मौलाना सफीरुद्दीन साहब तशरीफ फरमा हो चुके हैं, आपसे दुआएं चाहूंगा इस शेर पर। शेर मुलाहिजा फरमाएं कि नमाज अपने नजदी तेरे पीछे पढ़ नहीं सकता। नमाज अपने, नमाज अपने नजदी तेरे पीछे पढ़ नहीं सकता। हबीबी हबीबी हूँ तो थक जाए, हबीबी हूँ तो थक जाए गा मुझ पर जुल्म उठाने से, हम मुझे पर जुल्म उठाने से। हबीबी हूँ, हबीबी हूँ तो थक जाए गा मुझ पर जुल्म उठाने से, मुझे पर जुल्म उठाने से, ढाने से, ढाने से। गा मुझ पर जुल्म उठाने से, मुझे पर जुल्म उठाने से। हबीबी हूँ तो थक जाए, हबीबी हूँ तो थक जाए गा मुझ पर जुल्म उठाने से, हम मुझे पर जुल्म उठाने से। भाई की फरमाइश थी कि इस शेर को दोबारा पढ़ा जाए। शेर पढ़ता हूँ। मौलाना सफीरुद्दीन साहब तशरीफ फरमा हो चुके हैं, आपसे दुआएं चाहूंगा इस शेर पर। शेर मुलाहिजा फरमाएं कि नमाज अपने नजदी तेरे पीछे पढ़ नहीं सकता। नमाज अपने, नमाज अपने नजदी तेरे पीछे पढ़ नहीं सकता। हबीबी हबीबी हूँ तो थक जाए, हबीबी हूँ तो
थक जाएगा मुझ पर जुल्म उठाने से, हम मुझे पर जुल्म उठाने से। हबीबी हूँ, हबीबी हूँ, तू थक जाएगा मुझ पर जुल्म उठाने से, मुझे पर जुल्म उठाने से।